नमस्कार दोस्तों और सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिविल इंजीनियरिंग और लैब टेक्नोलॉजी में। आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों। आज का हमारा सब्जेक्ट है कि आपकी कंस्ट्रक्शन साइट पर जो सीमेंट होती है आपकी उसकी स्टैकिंग किस प्रकार से करना है, किस प्रकार से उसका गोडाउन सिलेक्शन करना है आदि ये आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं कि सीमेंट कंस्ट्रक्शन वर्क में यूज होने वाला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोडक्ट या बहुत ही महत्वपूर्ण मटेरियल होता है। तो उसकी स्टैकिंग किस प्रकार से आप साइट पे करेंगे समझते हैं। देखिए, आप इस पिक्चर में ही देख रहे होंगे कि जो मेरी सीमेंट है ये मेरी सीमेंट्स बैग हैं। ओके राइट, ये मेरा फ्लोर है, ठीक है। अगर ये फ्लोर आपका पक्का है, पक्का मीन्स आरसीसी का है या सीमेंट कंक्रीट का है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका फ्लोर कच्चा है और इसमें से आपको अगर लगता है कि नीचे इसमें डैम्पिंग होती रहती है या मॉइस्चर आने की पॉसिबिलिटी रहती है तो आपको स्टेइंग कुछ इस प्रकार से करनी है कि इसके नीचे जो आप देख रहे हैं ये आपके बैटन्स हैं, ये आपकी लकड़ी के बैटन्स रहेंगे। इसके ऊपर आपको लकड़ी के ही प्लेट्स, इस प्रकार से लकड़ी के प्लेट्स रख देनी है, ठीक है। ये मेरी लकड़ी की प्लेट्स हो जाएंगी और फिर इसके ऊपर आपको सीमेंट की स्टैकिंग करनी है, ठीक है। ये मेरा फ्लोर है, ये लकड़ी के बैटन्स हैं, ये मेरी लकड़ी की प्लेट्स हैं और ये मेरी सीमेंट बैग्स हैं, ठीक है। इस प्रकार से मुझे स्टैकिंग करनी होती है। चलिए इसके बारे में और अपन अंदर से डिस्कस करते हैं। इस इमेज में आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स कि ये मेरा एक गोडाउन है, ये मेरा एक गोडाउन है जो आपके सामने इमेज में दिख रहा है। ये मेरा गोडाउन है, ये उसका फ्लोर हो गया, ये उसकी रूफ्स हो गई और ये उसकी वॉल्स हो गई, ठीक है। ये इसकी वॉल्स हो गई। अब इसकी रूफ्स क्या होती है, रूफ्स पूरी तरह से वाटर प्रूफ होना चाहिए और इसमें कहीं भी बाहरी हवा का भी प्रवेश नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जो आपकी वॉल्स हैं पूरी तरह से डैम प्रूफ होना चाहिए, इसमें मॉइस्चर आने की संभावना कम से कम हो। इस प्रकार से आपकी बॉल पक्की बॉल होना चाहिए। और इसमें आप एक और खास चीज़ देख रहे होंगे, पर इसमें कहीं भी आपको विंडो नहीं देखेंगे, आप देखेंगे तो बहुत कम मात्रा में विंडो आपकी होंगी। तो यही आपको डिसाइड करना है कि आपके जो गोडाउन है उसमें विंडोज़ कम से कम रहें और आपका जो फ्लोर है वो पक्का फ्लोर हो, है ना। और आपकी रूफ से हो वो एयरटेड ना हो, उसमें एयर का कहीं से भी आदान प्रदान या एंट्री एयर की नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से आपको गोडाउन सेलेक्ट करना है। चलिए, अब गोडाउन सेलेक्ट करने के बाद इसमें स्टैकिंग किस प्रकार से करना है ये भी मैं आपको। चलिए फ्रेंड्स, तो आप मेरे सामने एक स्केच देख रहे हैं। इस स्केच की हेल्प से आपको समझाने की कोजिश करूँगा कि आपको स्टैकिंग करने का सही तरीका क्या होना चाहिए। ये यहाँ पे मैंने बैटन्स तो आपको बता दी थी, ये मेरे बैटन्स हैं, ये मेरा फ्लोर है और ये बैटन्स हैं लकड़ी के और इसके ऊपर लकड़ी की प्लेट्स हैं, ठीक है। ये तो आपको मैंने पिछले इमेज में दिखा चुका हूँ। अब इसके ऊपर स्टैकिंग इस प्रकार से करनी है कि जो आपके सीमेंट बैग्स हैं वो मैक्सिमम 10 बैग्स हो, यानी कि जो आपकी हाइट है बैग्स की वो 10 बैग्स से ज़्यादा की हाइट नहीं होना चाहिए। ओके राइट। अब इसमें जो बैग की हाइट तो आपकी 10 हो गई, लेकिन 10 बैग्स की हाइट है, लेकिन जो इसकी विड्थ है, ये वाली जो विड्थ होती है वो विड्थ की जो दूरी है, जो विड्थ है वो 3 मीटर या 4 बैग से अधिक नहीं होना चाहिए। यानी कि आपको एक बार में चौड़ाई में आप 4 बैग या 3 मीटर की चौड़ाई तक आप इसमें सीमेंट बैग जमा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए और आगे इसमें समझते हैं आगे और क्या क्या होता है इसमें। इसमें आप अब देख पा रहे होंगे ये मेरी सीमेंट की लाइन है, ये वाली ये सीमेंट बैग की रो है और ये उसकी विड्थ है, ठीक है। ये लेंथ है और ये विड्थ है। विड्थ आपको पता है 4 मीटर से कम होना चाहिए, 4 बैग या 3 मीटर से कम की आपको विड्थ रखनी है। अब ये जो आपकी वॉल्स हैं, ये मेरे गोडाउन की वॉल्स हैं, इससे जो सीमेंट बैग की दूरी है ना, वो 60 सेंटीमीटर से अधिक होना चाहिए। यानी कि एकदम आपको दीवार से सटा के नहीं रखना है सीमेंट बैग, क्योंकि दीवार में अगर डैम्पिंग होगी या किसी प्रकार मॉइस्चर होगा आपकी दीवार में तो वो आपके सीमेंट बैग्स में आने की संभावना रहेगी। इसलिए आपको दीवार से और फ्लोर से भी आपको कुछ दूरी पे आपको आपकी सीमेंट बैग्स रखना होंगे, ठीक है। और सीमेंट बैग आपको इस प्रकार से जमाना है दोस्तों कि जो आपके सीमेंट पे टैग है या मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो आपको बाहर की साइड रहे। यानी कि जो आप बैग की जो डेट रहेगी मैन्युफैक्चरिंग डेट आदि वो आप जब इसमें बैग्स उठाएंगे तो आपको आसानी से आप देख सकें। जिससे क्या होगा कि आपको पता चल जाएगी सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग कब की है और उसको आप जल्दी से बाहर निकाल लेंगे। क्योंकि अगर आप मान लीजिए पुरानी सीमेंट को आप बाहर नहीं निकालें, आप नई सीमेंट को यूज करते जाएंगे तो जो आपकी जो पुरानी सीमेंट है वो काफ़ी समय तक अंदर ही रह जाएगी और उसका यूटिलाइजेशन नहीं हो पाएगा। इसलिए आपको ये भी कंफर्म करना है कि जो आपकी पुरानी सीमेंट है या पुराने बैच का सीमेंट है वो पहले यूज हो और नए बैच का सीमेंट है वो बाद में यूज हो, ठीक है। इस प्रकार से आपको उसकी स्टैकिंग करनी है।
चलिए अभी तो स्टैकिंग से रिलेटेड कुछ मैंने टॉपिक्स आपको पता है। अब इसमें क्या होगा मानसून के सीजन, इस इमेज में आप देख रहे हैं कि मैंने जो सीमेंट बैग है उसको पॉलीथीन से अच्छी तरह से ढक दिया गया है, यानी कि इसलिए कि जो आपकी मानसून के दौरान क्या होता है हवा में जो मॉइस्चर आ जाता है वो मॉइस्चर इस पॉलीथीन बैग से दूर रहे, इसलिए आपको इस सीमेंट बैग से दूर रहे, इसलिए इसको आपको पॉलीथीन से ढक देना। यही कुछ बातें हैं फ्रेंड्स सीमेंट की स्टॉकिंग से रिलेटेड जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता था। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके फ्रेंड्स, गुड बाय।